That was on Friday, I suppose. We discussed about operations, strategy, facility planning and layout. That was the plant location and layout we discussed. Now, in that only, in plant location, we talked of the how important is the transportation kind of thing for any plant to be located. It also acts as a stimuli for a manufacturing unit or any kind of organization to set up its plant. So today we'll be discussing about the transportation problem, which is considered to be one of the most important and successful applications of quantitative analysis to solve business problems has been in the physical distribution of products, commonly referred to as transportation problems. And the basic purpose is to minimize the cost of shipping goods from one location to the another one, so that the needs of each arrival area are met and every shipping location operates within its own capacity. Now talking about the how it was all started. One of the most important and successful application transportation problem itself was first formulated by Hitchcock in year 1941. He developed the basic transportation problem. However, it could be solved for optimally as answers to complex business problem only in the year 1951, when George B. Dantigi, who is considered to be the father of transportation problem, applied the concept of linear programming in solving the transportation. Quantitative method ke last semester mein, you must have heard about linear programming, or aise bhi in class 8, 9, 10, 11, 12 mein jiska maths hoga, they must have gone through the linear programming. What exactly is linear programming? खास करके जिनका बीटेक बैकग्राउंड होगा, दे मस्ट बी नोइंग अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग व्हिच इज बीइंग यूज्ड इन द ट्रांसपोर्टेशन मॉडल. देन डैंजिंग इन ईयर 1951 गेव द स्टैंडर्ड लीनियर प्रोग्रामिंग फॉर्मुलेशन ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम एंड अप्लाइड द सिंप्लेक्स मेथड, जो लास्ट सेमेस्टर में पढ़ा था, एंड अप्लाइड द सिंप्लेक्स मेथड टू सॉल्व इट. सिंस देन द ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम has become the classical common subject in almost every textbook on operations management. Matlab aisa nahi hai ki linear programming was started uske baad phir transportation problem start hua, but you know Danjling ne kya kiya ki he clubbed linear programming with how to solve transportation problem by taking help from the linear program. Aur linear programming ka help sirf aur sirf transportation problem ke liye nahi hota hai, it is being used by many agriculturists also. बहुत सारे एग्रीकल्चर साइंटिस्ट लीनियर प्रोग्रामिंग का यूज करते हैं, बहुत सारे मार्केटिंग स्ट्रेटजी बनाने वाले लोग लीनियर प्रोग्रामिंग का यूज करते हैं. सो इन द सेम मैनर द ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम इन द फील्ड ऑफ ऑपरेशंस मैनेजमेंट इंपोर्ट समथिंग फ्रॉम द लीनियर प्रोग्रामिंग टू ऑप्टिमाइज देयर रिजल्ट्स. ट्रांसपोर्टेशन मॉडल्स और प्रॉब्लम्स आर प्राइमरली कंसर्न्ड विद द ऑप्टिमल, दैट इज द बेस्ट पॉसिबल वे इन विच अ प्रोडक्ट produced at different factories or plants, which is called supply origins, can be transported to a number of warehouses, which is called demand destination. मतलब अगर कोई transportation problem है, transportation model है, transportation problem को solve करना है, तो we must have at least two variable. One is the demand, another one is the supply constant. मतलब one is the supply origin, जहाँ से supply होगा, another one is the demand destination. जहाँ पे पहुंचेगा, एंड दैट डिमांड डेस्टिनेशन कैन बी इन द फॉर्म ऑफ वेयरहाउस, या अगर हम एक कस्टमर की बात करें, से फॉर एग्जांपल कोई इंडस्ट्रियल कस्टमर, रीजन बीइंग आप लोग को तो भी कंज्यूमर बिहेवियर नहीं पढ़ना है या मार्केटिंग में पढ़ना है कि देयर आर टू काइंड ऑफ मार्केटिंग, वन इज द मार्केटिंग फॉर द इंडिविजुअल, अनदर वन इज द मार्केटिंग फॉर द ऑर्गेनाइजेशन एज अ होल और इंडस्ट्री एज अ होल, इंडस्ट्रियल मार्केटिंग. देन ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम इज वन ऑफ द मोस्ट इंटरेस्टिंग लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स concerning with the distribution of products or services. The product, the production and transportation have crucial role simultaneously to balance the overall supply chain of manufacturing companies. Whenever any product is produced by industry, it has to reach its end users. Reason being, agar hum koi
प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहे हैं और अपने पास रखे हुए हैं, तो इट इज ऑफ नो यूज टू द एंड कस्टमर्स. कंज्यूमर्स मे लाई फार अवे फ्रॉम द इंडस्ट्री, देयरफॉर ट्रांसपोर्टेशन इज एसेंशियल टू कीप द एंड यूजर्स इन एसेस ऑफ वेरियस गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड. नाउ टॉकिंग अबाउट द मेन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम. The main objective of transportation problem are to minimize the cost of shipping and maximize the profit of shipping from end sources to end destination. मतलब supply and demand, demand destination से लेके और जहां तक supply करना है, मतलब sources, source से लेके destination तक पहुंचाने में. अब यहाँ पे एक line थी to minimize the cost of shipping. जब हम प्लांट लोकेशन पर रहे थे तो उसमें एक ये भी बहुत बड़ा मैटर था, एक डिसीजन मेकिंग में इट वाज आल्सो वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर कि जहाँ पे लोकेशन, प्लांट लोकेशन रखना है हमें, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी देखा जाता था. ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट नॉट ओनली फॉर द एंड यूजर्स बट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ऑल्सो फॉर द रॉ मटेरियल सप्लायर पॉइंट ऑफ व्यू. एंड देर आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम जो आपके सिलेबस का पार्ट है, which is one is the balanced transportation problem, another one is the unbalanced transportation problem. And now may I request everyone to kindly have a paper and a pen along with you, because you know after that, you know, this was all theory part, but this topic concern of numerical problems also, so kindly be ready with a pen and paper. Transportation problem is one which has quantity of demand equivalent to the quantity to be supplied, whereas in unbalanced transportation problem, quantity of demand is not equal to the quantity of supply. लेकिन क्या है कि balanced transportation problem को अगर solve करना है तो उतना tough नहीं है. अभी आगे बात करेंगे कि there are basically three methods to solve balanced transportation problem. लेकिन unbalanced transportation problem को solve करना थोड़ा tough है, लेकिन बहुत टफ नहीं है. रीजन भी कि हम अनबैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम को तभी सॉल्व कर पाते हैं जब उसको बैलेंस कर. अब अगर कोई चीज अगर अनबैलेंस है तो उसको बैलेंस करने के लिए वी ऐड सर्टेन डमी वेरिएबल और वी डिडक्ट सर्टेन डमी वेरिएबल्स फ्रॉम दैट, जो भी आगे पढ़ेंगे. नाउ टॉकिंग अबाउट द कॉमन एग्जाम्पल ऑफ द बैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम. इफ इट इज विजिबल, आई होप इट इज विजिबल टू यू ऑल. जैसे इसमें क्या था कि ओरिजिन से और डिमांड डेस्टिनेशन तक जो पर यूनिट कॉस्टिंग आएगी हमारी ट्रांसपोर्टेशन की, वो है $3 मानिए, रुपीस मानिए, फिर सेकंड में $1, $7, $4, फिर ओरिजिन ओ टू से डेस्टिनेशन डी वन तक जाने में, जैसे से फॉर एग्जांपल रांची से पटना जाने में कुछ और कॉस्टिंग होगा, रांची से जमशेदपुर जाने की कुछ और कॉस्टिंग होगा, $2, $6, $5, $9, सिमिलरली 8, 3, 3, 2. अब इसमें गौर कीजिएगा कि डिमांड डिमांड में D1, D2, D3, D4 में D1 इज 200, D2 इज 300, D3 इज 350 एंड D4 इज 150. एक मिनट, इसका हम एनोटेशन. यू मस्ट बी सीइंग कि डिमांड में यहाँ पे 200 यूनिट है, देन इज यहाँ 300, 350, 150. सिमिलरली इधर सप्लाई साइड में 250, 350, 400. Now, if we add 250, 350, 400, it becomes 7, 3, 2, 5, 6, 1,000 units. Similarly, if we add demand kind of thing, 200, 300, 350, 150, matlab 500 plus 500 becomes 1,000. It means demand is equivalent to the supply side. Jo ki yahan pe dekh rahe honge is wale graph mein, is wale unit mein, ki S1 summation I to M equals destination or demand. Supply summation 1 to n, ठीक है. एनोटेशन ऐसे खत्म हो गया. Now coming on to the unbalanced, एक example था इसका balanced transportation problem का. जैसे उसमें देख सकते हैं यहाँ पे कि
ये है, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, द बैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, दिस इज द एग्जांपल ऑफ द अनबैलेंस्ड ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, यहाँ पे अनबैलेंस्ड होगा, ठीक है, अनबैलेंस्ड ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम। अब इसमें देख रहे हैं डब्ल्यू टू ए, मान लीजिए डब्ल्यू एक सोर्स है, ए इज द डेस्टिनेशन, यहाँ पे $6 पर यूनिट लग रहा है, यहाँ पे $4 पर यूनिट, $9 पर यूनिट। Now talking about the warehouse demand. Here it is 250, here it is 100, here it is 150. Supply side mein 200 unit, 175 unit, 75 unit. And it can be in ton also, it can be in trucks also, whatsoever. Generally tons mein jodte hain. Ab demand side ko agar add karte hain, 250 plus 100 plus 150, it becomes 500. Aur supply side is 450. Matlab demand side is greater than the supply side, so it is an example of the unbalanced transportation problem. Similarly, kabhi-kabhi ye bhi ho sakta hai ki supply side is on the higher side as compared to the demand side. So, wo bhi ek tarah ka unbalanced transportation problem. Now, obtaining an initial basic feasible solution. द इनिशियल बेसिक सोल्यूशन कैन बी ऑब्टेन्ड बाई, जो बात कर रहे थे कि हम लोग ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम को बेसिकली वी सॉल्व इट बाई थ्री मेथड्स. वन इज, नंबर वन इज द नॉर्थवेस्ट कॉर्नर मेथड, नंबर टू इज द मैट्रिक्स मिनिमम विच इज ऑल्सो नोन एज लीस्ट कॉस्ट मेथड, एंड नंबर थ्री इज वॉगेल अप्रोक्सीमेशन मेथड विच इज ऑल्सो नोन एज वी ए एन. The solution obtained by any one of the previously mentioned method, जो मैंने method का नाम लिया, northwest corner method, then least cost method, then VAM approximation method, it must fulfill the following criteria. Number one, the solution must be feasible. It means it must satisfy all the supply and demand constraints. Number two, the number of positive allocation must be equal to m plus n minus 1, where m is the number of rows and n is the number of column. अब जैसे एक example था, say for example, अगर मान लीजिए 3 rows है और 4 column, so there can be maximum of 3 plus 4 minus 1, that becomes 6. There can be maximum of 6 positive allocation. अब अगर solve करते समय अगर 5 आ रहा है या 4 आ रहा है, इसका मतलब ये समझ लीजिएगा, I'm talking about the balanced transportation problem, तो समझिएगा कि कहीं ना कहीं हमारा जो थॉट प्रोसेस है वो कहीं ना कहीं गलत हो गया, तो उसको रिवाइज हम लोग फिर से कर सकते हैं. तो नंबर ऑफ पॉजिटिव एलोकेशन मस्ट बी इक्वल टू एम प्लस एन माइनस वन, वेयर एम बिलोंग्स टू द नंबर ऑफ रोज एंड एन बिलोंग्स टू द नंबर ऑफ कॉलम. अब बात करेंगे फर्स्ट मेथड जो व्हिच आई टॉक्ड अबाउट, आउट ऑफ ऑल दोस थ्री मेथड्स विल बी डिस्कसिंग टूडे, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड एंड लीस्ट कॉस्ट मेथड. तो नॉर्थवेस्ट कॉर्नर मेथड, एज द नेम सजेस्ट इटसेल्फ, नॉर्थवेस्ट का मतलब उत्तर पश्चिम डायरेक्शन, मतलब कहने का मतलब अगर हम इंडिया के मैप की बात करें तो नॉर्थ वेस्ट मतलब वो पीओके वाले एरिया की बात करते हैं. नॉर्थवेस्ट कॉर्नर रूल इज अ मेथड फॉर कंप्यूटिंग अ बेसिक फिजिबल सोल्यूशन ऑफ अ ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, वेयर द बेसिक वेरिएबल्स आर सेलेक्टेड फ्रॉम द नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर, दैट इज टॉप लेफ्ट कॉर्नर, जो भी आगे डिस्कस करेंगे, क्योंकि पहले एक मैट्रिक्स के फॉर्म में उसको बनाते हैं, रोज और कॉलम को अलॉट करते हैं, एंड देन आफ्टर दैट ओनली वी प्रोसीड फर्दर टू सॉल्व दैट पर्टिकुलर प्रॉब्लम. द मेथड स्टार्ट्स एट द नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर सेल. The major advantage that the northwest corner method poses is that it is very simple to use and easy to apply. सब लोग पढ़े होंगे कंप्यूटर, सब लोग पढ़े होंगे कंप्यूटर में भी एक वर्ड आता था algorithm. तो in a similar way we'll be talking about the algorithm that is being used in solving the transportation problem using the northwest corner method. सबसे पहले क्या करेंगे, एलोकेट एज मच पॉसिबल. अब इसको पढ़ने से बहुत ज्यादा फायदा नहीं होगा अनटिल अनलेस वी सॉल्व इट, तो इसलिए मैंने इसके आगे एक एग्जांपल भी रखा है, और उस एग्जांपल से बहुत बहुत क्लियर हो जाएगा. मतलब देखने में ऐसे पढ़ने में ज्यादा टफ लग रहा होगा, लेकिन एज वी मूव फॉरवर्ड टूवर्ड्स सॉल्विंग द न्यूमेरिकल काइंड ऑफ थिंग, तो ये ज्यादा ईजी लगेगा. वी विल एलोकेट एज मच एज पॉसिबल टू द सेल इन द अपर लेफ्ट हैंड कॉर्नर, सब्जेक्ट टू द सप्लाई एंड डिमांड कंडीशन. सेकेंड, we will allocate as much as possible to the next adjacent feasible sale.
जैसे मान लीजिए कि अगर पहले वाली में किसी का सप्लाई और डिमांड कंडीशन ऑलरेडी फुलफिल हो गया होगा, तो उस केस में हम नेक्स्ट एडजेसेंट फिजिबल सेल उसको लेंगे जहां पे अभी भी कुछ स्कोप हो. देन वी विल इन इन थर्ड स्टेप वी विल बी रिपीटिंग स्टेप टू अंटिल ऑल द रिक्वायरमेंट्स आर मेट. अब जैसे एक एग्जांपल है जो मैं सॉल्व करूंगा आपके सामने, उसके बाद फिर एक छोटा सा असाइनमेंट है अभी के लिए, मतलब क्लास वर्क टाइप में. उस अगर उसमें कोई प्रॉब्लम होगी उसको इसलिए मैं दे रहा हूँ कि कोई प्रॉब्लम होगी तो आई एम हियर. अब जैसे एक ये चीज है, फ्रॉम डेस्टिनेशन टू द फ्रॉम टू ए, मतलब फ्रॉम वन टू ए, फ्रॉम वन टू बी, फ्रॉम वन टू सी, फ्रॉम टू टू ए, फ्रॉम टू टू बी, फ्रॉम टू टू सी, फ्रॉम थ्री टू ए, फ्रॉम थ्री टू बी, फ्रॉम थ्री टू सी. अब डिमांड में सबसे पहले चेक करेंगे हम कि डिमांड साइड में कितना आ रहा है, तो 200 प्लस 100 प्लस 300 दैट बिकम 600, और सप्लाई साइड भी 600. क्योंकि मैंने अभी बात की कि आज हम लोग डिस्कस करेंगे बैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम की, और फिर नेक्स्ट क्लास में एज द टाइम परमिट्स विल बी डिस्कसिंग अबाउट द अनबैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम अलॉन्ग विथ, चूंकि आज तो हम लोग वही डिस्कस करेंगे दो चीज, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर एंड लीस्ट कॉस्ट मेथड, उसके बाद वॉगल्स अप्रोक्सीमेशन मेथड, और फिर अनबैलेंस प्रॉब्लम भी डिस्कस करेंगे. अब जैसे यहाँ पे बात करते हैं, तो ये तो पता चल गया कि ये अगर दोनों को ऐड किए सप्लाई साइड और डिमांड साइड का, तो सबको ऐड करके यहाँ भी 600 है और यहाँ भी सबको ऐड करके 600 है. इसका मतलब है कि ये बैलेंस्ड ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं. अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, जैसे मान लीजिए वो तो इस उसको हमने मतलब इस वाले क्वेश्चन को हमने उस मैट्रिक्स फॉर्म में लिख लिया. इधर डिसीजन वेरिएबल यहाँ पे क्या था, इसको हम लोग दिस इज इन टन एंड दिस इज इन टू डॉलर, सॉरी यहाँ पे लिख देते हैं, दिस इज इन टू पर यूनिट कॉस्ट है डॉलर में, और ये जो है ये टन में है. ठीक है, जैसे यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि इच टर्म इज द ऑब्जेक्टिव फंक्शन रिफ्लेक्ट्स द कॉस्ट इन डॉलर ऑफ द टन इज ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम फॉर वन रूट. द प्रॉब्लम इज टू डिटरमाइन हाउ मेनी टन्स ऑफ वीट ऑफ ट्रांसपोर्ट फ्रॉम ईच ग्रेन एलिवेटेड टू ईच मील ऑन मंथली बेसिस इन ऑर्डर टू मिनिमाइज द टोटल कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. पहले डिस्कस कर चुके हैं कि ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम हम हमेशा तभी सॉल्व करते हैं जस्ट इन ऑर्डर टू मिनिमाइज द टोटल कॉस्ट बीइंग स्पेंट ऑन ट्रांसपोर्टेशन. अब इसके सोल्यूशन पे आते हैं. जैसे मैंने बताया था कि सबसे पहले नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड में हम लोग कहाँ से शुरू करते हैं, पहला स्टेप था नॉर्थ वेस्ट साइड में. तो नॉर्थ वेस्ट साइड में यहाँ पे $6 पर यूनिट है. अब कहने का मतलब इसमें मैक्सिमम हम कितना एलोकेट कर सकते हैं, तो यहाँ पे देखिए सप्लाई साइड 150 है, डिमांड साइड इज 200, मतलब सप्लाई से ज्यादा है. ठीक है, विच इज ग्रेटर देन द सप्लाई साइड. तो ये क्या था, इट इज ग्रेटर देन द सप्लाई साइड. तो यहाँ पे अगर 6 है नॉर्थ वेस्ट में, तो हम पूरा पूरा सप्लाई का जो 150 यूनिट है यहाँ पे अलोकेट कर देंगे. पूरा पूरा 150 अलोकेट हो गया, तो इसका मतलब यहाँ पे कितना बचा मेरा, 0 हो गया, मतलब ये वाला पूरा फुलफिल हो गया. अब यहाँ पे कोई जगह नहीं आ सकता, जो भी आगे डिस्कस करेंगे. अब यहाँ पे 50, मतलब अभी जरूरी नहीं है कि यहाँ पे 50 करेंगे, क्योंकि इसका भी एक स्टेप है. उसके बाद फिर नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, क्योंकि ये तो ब्लॉक हो गया हमारा. ठीक है, अब उसके बाद फिर देखेंगे नॉर्थ वेस्ट में क्या बचा. नॉर्थ वेस्ट में देखेंगे एक 7 वाला बचा है, तो 7 वाले में देखेंगे कि यहाँ पे अगर 175 है, लेकिन यहाँ पे देखते हैं चूंकि मतलब नेक्स्ट जो बात कर रहे थे कि एडजेसेंट सेल में नेक्स्ट क्या क्या बचा, $7 पर यूनिट वाला बचा. तो यहाँ पे देख रहे हैं कि 150 इज ऑलरेडी बीइंग कवर्ड और टोटल डिमांड वाज 200, तो बचा सिर्फ 50, तो पूरा पूरा 50 हम यहाँ पे अलोकेट कर देंगे. 50 को अलोकेट करने के बाद पता चला कि ये वाला हमारा जो है इसका भी काम खत्म हो गया. ठीक है, उसके बाद फिर क्या बचता है, अब यहाँ पे 150 हो गया था तो ये फुलफिल हो गया, यहाँ पे 50 है प्लस 150 200 कंप्लीट हो गया. अब उसके बाद फिर
नेक्स्ट नॉर्थ वेस्ट में जाते हैं तो हम सिक्स ले नहीं सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी अलॉट हो गया है, एट ले नहीं सकते हैं, टेन ले नहीं सकते हैं, सेवन ले नहीं सकते हैं, फोर ले नहीं सकते हैं, तो बचा मेरा इलेवन। अब इलेवन में देखेंगे कि यहाँ पे नीचे डिमांड सप्लाई साइड में 175 है, मतलब हालांकि 175 में हमारा बचा कितना है, 125 बचा है क्योंकि तो यहाँ पे हमने 50 ऑलरेडी अलोकेट कर दिया था, तो लेकिन लोएस्ट जो है वो डिमांड 100 है तो 100 को हमने यहाँ पे पुट कर दिया। उसके बाद फिर ये मेरा ये वाला क्राइटेरिया भी फुलफिल हो गया। उसके बाद चूंकि 100 है यहाँ 50 है तो बचा 25, क्योंकि 175 में से अगर 100 और 50 को ऐड करके माइनस करेंगे तो 25 भी बचेगा, मतलब ये वाला एरिया भी हमारा कवर हो गया। उसके बाद फिर चूंकि यहाँ पे 300 था, यहाँ पे 300 था, यहाँ पे 25 है, तो एकमात्र यही सेल बचा है, एकमात्र यही वाला एरिया बचा है, यहाँ पे हम पूरा पूरा 275 अलोकेट कर देंगे। तो यहाँ भी देखिए 275, यहाँ भी 275, 275 प्लस 25 300, मतलब ये पूरा पूरा हमारा कवर हो गया। उसके बाद फिर क्या करेंगे, जो मैंने पहले बात की थी कि फिर हम उसके बाद इसको हम जो एम प्लस एन माइनस वन वाला क्राइटेरिया था उसको हम लोग फुलफिल करने की कोशिश करें। अब जैसे यहाँ पे क्या था, टोटल रो और कॉलम कितना है, नंबर ऑफ रो वाज 3, नंबर ऑफ कॉलम वाज 3, ठीक है, नंबर ऑफ रो वाज 3, नंबर ऑफ कॉलम आल्सो वाज 3, रो 1 2 3, कॉलम 1 2 3, मतलब टोटल जो फिजिबल सॉल्यूशन होना चाहिए था वो कितना होना चाहिए था, 3 + 3 - 1, दैट बिकम्स 5। और यहाँ पे देख रहे होंगे कि सॉल्यूशन के बाद टोटल कितना आ रहा है एरिया में, एक ये कवर हो गया, एक ये कवर हुआ, एक इसको अलॉट किए, एक इसको अलॉट किए, एक इसको अलॉट किए, मतलब 1 2 3 4 एंड 5, मतलब टोटल कितना हो गया हमारा, 5 आना चाहिए था और यहाँ पे 5 आ भी रहा है। इट मीन्स ये कह दिया बेस्ट फिजिबल सॉल्यूशन यही देगा। और टोटल कॉस्टिंग कितनी आएगी, मिनिमम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, उस सबको ऐड करेंगे, $6 इंटू जो 1A वाले सेल में था, देन $8 इंटू 1B वाले सेल में था, फिर सिमिलरली 1C वाले सेल में था, तो सबको अगर कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे नीचे देख रहे होंगे सोल्यूशन होगा $6 इंटू 150 जहाँ जहाँ अलॉट किए थे, $8 वाले में 0 अलॉट था, हालांकि चाहे तो इसको नहीं भी काउंट कर सकते क्योंकि 0 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसे भी 0 ही आएगा, 10 वाले में भी 0, फिर 7 वाले में 50 था तो 350, सबको ऐड करेंगे तो मिनिमम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट यूजिंग नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड विल बी कमिंग टू $5,925। अब इन अ सिमिलर वे एक ये आप लोग के लिए असाइनमेंट है, इफ यू आर रेडी विद द पेन एंड पेपर, तो बहुत मतलब टफ नहीं इसलिए मैंने सिंपल दिया है। हेलो, एम आई ऑडिबल टू यू ऑल, क्योंकि अगर कोई डाउट है तो यू कैन आस्क मी। This is an assignment which you have to solve right now using the northwest corner method. Okay, sir. हाँ, या अगर कोई doubt है तो फिर आप पूछ सकती हैं. Sir, solve करते हैं पहले. हाँ, solve कीजिए. क्या हुआ मनीष सर, थोड़ा बंद हो गया? नहीं मैम, वो असाइनमेंट है, देयर सॉरी, यही है जो स्क्रीन पे शेयर है ना मैम, सॉल्व यूजिंग द नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड। हेलो, हाँ एक्चुअली आई वाज, मेरा नेट चला जा रहा है ना तो हम सोचे कि मेरा नेट चला गया। anyway. अच्छा नहीं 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 कौन कौन कर रहा है इस प्रॉब्लम को एक बार बता दीजिए। सर प्रियंका, हाँ गुड, और हीना, कोशिश कर रही हूँ। हाँ हाँ ठीक है ठीक है।
एक बार फिर से हिंट दे देते हैं कि नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड मीन्स हम लोग नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन से शुरू करेंगे। अब यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन जो है, जो फर्स्ट फर्स्ट नंबर आता है नॉर्थ वेस्ट का, वो आता है 8 वाला। तो मतलब हम 8 में मैक्सिमम कितना एलोकेट कर सकते हैं, 8 वाले सेल में, 8 वाले सेल के हॉरिजॉन्टल भी जाइए और 8 वाले सेल के वर्टिकल भी आइए, तो इसमें मैक्सिमम क्या है, 1500, 1500 और 2000 में मैक्सिमम क्या है? 3,500. नहीं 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 आई एम टॉकिंग अच्छा अबाउट, सॉरी सॉरी 2,000. नहीं हाँ ठीक है 2000। अब कहने हाँ सर. 2000, अगर हम 2000 जो नंबर है उसको अगर यहाँ पे अलोकेट करेंगे, देखना नहीं वो नहीं, 1,500 ही करेंगे. वेरी गुड, तो इसका मतलब यहाँ पे कितना करेंगे, 1500 वहाँ, 1,500. गुड ठीक है। फिर नीचे 10 वाला 0 हो जाएगा क्योंकि 1,500 वेरी फुलफिल हो गया. यस सर. गुड, 1500 फिर बचा फुलफिल, सामने में 500 बचा, तो सामने में 500 बचा है, 6 में 500 डाल देंगे. 6 में फिर वेरी गुड वेरी गुड 10,000 हो जाएगा. वेरी गुड। तो उसके बाद फाइनली फाइनली जो है, अच्छा एक चीज गौर कीजिएगा, यहाँ पे 1500 एलोकेट किए, यहाँ पे 500 किए, यहाँ पे तो 0 ही किए, उसके बाद फिर यहाँ पे कितना तो बचा, यहाँ पे 4 में 2,000. यहाँ पे 500 बचा ना 9 वाले में, नहीं सर, मैं 4 में, 4 में कह रही हूँ. ठीक है 4 वाले में 2000, वेरी गुड। 4 में हाँ, 2,000. तो हाँ ठीक है 500 9 में बचा. हाँ 9 में 500, वेरी गुड ठीक है। हाँ अब देखिएगा, तो मतलब वो जो बताए थे m प्लस n माइनस 1 वाले में, उसमें टोटल कितना आना चाहिए था, इसमें अगर m ये प्लस n है माइनस 1 करेंगे 2 + 3 है, 5 - 1 4 होगा. वेरी गुड। तो 4 देखिए आया कि नहीं, एक 1500 वाला, एक 500 वाला, एक 500 2000 वाला. वाला, एक 500 वाला, ठीक है हाँ, चार है चार ना, होगा. चार है। अब क्या करेंगे, सिंपली इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 1500 into 8, एक बार आंसर बताइएगा, तो 1500 into 8 प्लस 6 into 500 प्लस 4 into 2000 प्लस 9 into 500, आंसर देखते हैं कितना आना चाहिए, एक बार हम भी सॉल्व करते हैं। 1,500 into 8 करते हैं ना सर, फिर बाद में प्लस लगाते हैं. हाँ 1500 into 8 प्लस 500 into 6 प्लस 4 into एक्चुअली एक्चुअली क्या था, यहाँ पे जो 4 वाला पार्ट है यहाँ पे 1500 होगा ना, क्योंकि 6 में हम लोग 500 एलोकेट कर चुके हैं, तो 4 में तो 1500 तो बचेगा, ठीक हाँ सर, 1,500 हो है गया. 1500, तो 4 को 1500 से मल्टीप्लाई कीजिए और 9 को, और 9 को 1000 से, आंसर आएगा 30,000। जो आंसर 30,000 आया वो क्या है एक्चुअली? दैट एक्चुअली इज द मिनिमम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट दैट अ कंपनी अच्छा, कैन डू, ठीक है, बाकी मैक्सिमम तो कुछ भी हो सकता है। ऑल दीज डिमांड येली पोजीशंस, मतलब जो जो ये फैक्ट्रीज होंगी और ये डिमांड सप्लाई लोकेशंस सप्लाई लोकेशन, ठीक है, तो ये सब क्या है मिलाकर. कि हाँ ये हमारा मिनिमम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, बाकी देखिए चूंकि क्या होता है ना कि मैक्सिमम का कोई लिमिट नहीं होता है, मैक्सिमम चाहे तो आदमी मतलब एक ट्रक पे एक एक फोन लाद के भी जा सकता है, पहुंचा सकता है, मतलब कहने का मतलब मैक्सिमम खर्चा का तो कोई लिमिट है नहीं, लेकिन ये क्या है कि एक कंपनी के लिए मिनिमम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बियर करेगी, दैट विल बी 30,000। अब ये डॉलर में मान लीजिए, $30,000 जो है वो मिनिमम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट में उसका काम हो सकता है, मतलब वो डिमांड और सप्लाई के कॉन्स्टेंट को पूरा कर देगा। तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन क्या चाहेगा कि भाई मिनिमम में अगर काम हो रहा है तो फिर वो मैक्सिमम की ओर क्यों जाए, मतलब कहने का मतलब कि अगर 30,000 में हल्का फुल्का फ्लक्चुएशन आता है, 31,000 जाता है, 35,000 जाता है, तो शायद कंपनी उतना बॉदर नहीं करेगी, लेकिन जैसे ही उसके एनुअल रिपोर्ट में डेटा शीट में अगर दिखता है कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट पे हमने इस पर्टिकुलर साल या इस पर्टिकुलर 3 मंथ्स में $50,000 खर्च खर्च हुए मेरे, इसका मतलब इट इज अ मैटर ऑफ कंसर्न फॉर द ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो तो अभी तक क्या जो हुआ, जगह 0 रह गई हैं तो हाँ, देखिए जीरो जीरो को भी आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, लेकिन क्या है कि जीरो में कितने को भी मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आंसर
आंसर जीरो ही है, दूसरा कोई फायदा नहीं है कि जो जगह जीरो रह गई है तो कंपनी क्या उन जगहों को फिर नहीं कंसिडर करती है, मतलब वहां पे प्रोडक्शन नहीं होता है, मतलब एक्चुअल केसेस में वहां से सप्लाई नहीं होता है। हाँ अच्छा, मतलब प्रोडक्शन होगा बट देन सप्लाई वहां से होगा जो हम लोगों ने जगहें ली है। अच्छा, अभी अभी तक क्या क्या हुआ, तीन मेथड पढ़ा था, क्या क्या था, वन नंबर वन वाज द नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड, नंबर टू वाज द लीस्ट कॉस्ट मेथड एंड नंबर थ्री वाज द वोगल्स अप्रोक्सीमेशन। तो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड में पढ़ा हमने कि हमें नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन से शुरू करना है, जो भी पहला सेल आएगा उसमें जितना मैक्सिमम एलोकेट कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन की सप्लाई साइड ज्यादा है या डिमांड साइड ज्यादा है, उसमें पूरा पूरा हम एलोकेट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद फिर नेक्स्ट एडजेसेंट सेल में आते हैं। नेक्स्ट वन इज द लीस्ट कॉस्ट मेथड। लीस्ट कॉस्ट मेथड में क्या होता है, इट इज अ मेथड फिजिबल सॉल्यूशन ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम वेयर द बेसिक वेरिएबल आर चूजन अकॉर्डिंग टू द यूनिट कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। द मिनिमम कॉस्ट मेथड which is the least cost method finds a better starting solution by concentrating on the cheapest routes, theek hai। ab iska bhi kuch algorithm hoga, to iska algorithm kya hai ki number 1 is to identify the box having minimum unit transportation cost, matlab jaise agar hum thoda piche jaye thoda ha jaise yahi wali problem thi, ये वाली प्रॉब्लम थी अगर, तो यहाँ पर यूनिट कॉस्ट वाज $8 पर यूनिट 6, 10, 10, 4, 9, ठीक है। तो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड में हम क्या किए कि नॉर्थ वेस्ट में अगर 8 आया, 8 में मैक्सिमम एलोकेट किए थे, ये 1500 को एलोकेट कर दिया। लेकिन अगर इसी प्रॉब्लम को हम लीस्ट कॉस्ट मेथड से जाए तो यहाँ पे जो सबसे लीस्ट कॉस्ट है वो है 4। ये हम बात कर रहे हैं लीस्ट कॉस्ट के बारे में, लीस्ट कॉस्ट LCM, ठीक है, जो आगे इसका भी प्रॉब्लम पढ़ेंगे अभी। तो नंबर वन क्या करते हैं, वी आइडेंटिफाई द बॉक्स हैविंग मिनिमम यूनिट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। नंबर टू, इफ देर आर टू और मोर मिनिमम कॉस्ट, वी सेलेक्ट द रो एंड कॉलम कॉरेस्पॉन्डिंग टू द लोअर नंबर्ड रो। जो भी आगे अगर प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो ज्यादा क्लियर होगा। नाउ इफ दे अपियर इन द सेम रो, वी विल बी सेलेक्टिंग द लोअर नंबर्ड कॉलम। नंबर फोर, वी विल बी चूजिंग द वैल्यू of corresponding xiz as much possible subject to the capacity and requirement constraints। number 5, if demand is satisfied we'll be deleting the whole column, theek hai, if supply is exhausted we'll be deleting the whole row। similarly number 7, we'll be repeating from step 6 until all सेटिस्फाइड, मतलब अंटिल जो जो नॉर्थ वेस्ट में भी किया था कि डिमांड और सप्लाई साइड जब दोनों मतलब 0-0, 0-0 हो जाए उसके बाद ही हम लोग तब मानेंगे कि हाँ प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो गया। लेकिन इसमें भी जो जो बेसिक चीज है m प्लस n माइनस 1 जो है दैट विल रिमेन द सेम इन दिस ऑल्स, ठीक है। जैसे वन एग्जांपल इज देयर व्हिच आई हैव सॉल्वड इन दिस, फाइंड सोल्यूशन यूजिंग लीस्ट कॉस्ट मेथड। सप्लाई साइड में 19 S1D1 19 S1D2 30 S1D3 50, सप्लाई में 7, 9, 18, डिमांड 5, 8, 14। कभी भी कोई प्रॉब्लम आए एग्जाम में तो सबसे पहले डिमांड और सप्लाई को हम लोग ऐड करें। सप्लाई को ऐड किया तो कितना है, 18 प्लस 9 40 27 प्लस 7 34, और इसको अगर ऐड किया 13 प्लस 7 20 20 प्लस 14 34, ठीक है। मतलब सबसे पहले क्या क्या देखेंगे कि भाई डिमांड और सप्लाई इक्वल है तो मानेंगे कि इट इज अ बैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो इसमें क्या था, टोटल नंबर ऑफ सप्लाई कांस्टेंट इज 3 एंड टोटल नंबर ऑफ डिमांड कांस्टेंट इज 4। अब इसमें देखेंगे कि स्मॉलेस्ट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कहाँ पे है, स्मॉलेस्ट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इस पूरे में देखेंगे 19, 30, 50, 10, 70, 30, 40, 60, 48, 70, 20 में मिनिमम जो है दैट इज 8, ठीक है। अब 8 में हम कितना एलोकेट कर सकते हैं, तो 8 पूरा पूरा एलोकेट यहाँ पे कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे 8 है, यहाँ पे अगर इधर देखेंगे रो में देखेंगे तो 18 इज देयर, कॉलम में देखेंगे तो 8 इज,
लेकिन 18 को हम यहाँ पे एलोकेट नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम 8 को ही एलोकेट कर सकते हैं, ठीक है? तो 8 पूरा पूरा एलोकेट कर दिया। इन अ सिमिलर वे फिर आगे बढ़ेंगे, जैसे 8 को एलोकेट किया तो नीचे 0 था, तो मैंने क्या बताया कि उस पूरे कॉलम को फिर कट कर देना है, खत्म हो गया वो, मतलब उसके बारे में अब कंसर्न नहीं। मतलब हमें अब जो है 30, ये 30, ये 30 और ये 8 और ये 0 के बारे में अब नहीं सोचना है फिलहाल, ठीक है? फिर इसके बाद फिर अगर इसको हमने इस कॉलम को डिलीट कर दिया, तो उसके बाद फिर लोएस्ट कॉस्ट साइज जो है कितना है, जस्ट मिनट, इसके बाद का लोएस्ट कॉस्ट कितना था, तो दैट इज 10, क्योंकि 19, 70, 40, 50, 40, 70, 10, 60, 20 में लोएस्ट इज 10। और 10 में देखेंगे कि यहाँ सप्लाई साइड में 7 इज देयर और डिमांड साइड में 14 इज देयर। अब इसमें लोएस्ट इज 7, तो 7 को पूरा पूरा यहाँ पे अलोकेट कर दिया, तो 7 जब अलोकेट किया तो ये हमारा 0 बचा, तो ये पूरा फिर खत्म, जब भी आगे देखेंगे ये पूरा खत्म, ये पूरा खत्म पहले ही हो चुका था, तो अब कितना बचा, अब यहाँ पे 7 हो गया तो यहाँ 7 बचा है। अब क्या क्या बचा मेरे पास, 70 बचा हुआ है, 40 बचा हुआ है, 60 बचा हुआ है, 40 बचा हुआ है, 70 बचा हुआ है, 20 बचा हुआ है। इसमें लोएस्ट इज यहाँ भी देखिए 40 है और यहाँ भी 40 है, लेकिन मैंने क्या बताया था कि उसके रो और कॉलम में जाइए, तो इस वाले 40 के अगर हम रो में गए तो 9 है, कॉलम में गए तो 7 है, और इस वाले 40 के रो में गए तो 10 है, 10 इज देयर, और कॉलम में गए तो 5 इज देयर, मतलब लोएस्ट इज 5, तो हम इसको कंसिडर करेंगे, फिर इसमें इस 40 में पूरा पूरा 5 को हम एलोकेट कर देंगे, तो फिर यहाँ पे 5 बचेगा। अब सिमिलरली इस प्रोसेस को हम लोग तब तक रिपीट करेंगे, इस प्रोसेस को जस्ट अ मिनट, इस प्रोसेस को तब तक रिपीट करेंगे जब तक जो है कि ये पूरा पूरा जीरो नहीं हो जाए, ये भी जीरो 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 हो जाए, ये भी जीरो, ये भी जीरो और ये भी जीरो। जब ये पूरा हो जाएगा तब समझेंगे कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। उसके बाद फिर क्या देखेंगे कि 1, 2, 3, 4 और 1, 2, 3, मतलब टोटल नंबर ऑफ फिजिबल सॉल्यूशन, मतलब टोटल नंबर ऑफ द सेल टू बी एलोकेटेड कितना होना चाहिए, 3 + 4 - 1, दैट इज 6। जो मतलब आगे आगे बढ़ते जाएंगे जब तक जीरो नहीं आ जाए, यहां तक क्या है, इस वाले पर्टिकुलर स्लाइड में देखिएगा तो सप्लाई में 2 जीरो आ चुका है, डिमांड में 3 जीरो आ चुका है, लेकिन अभी भी D1 वाले कॉलम में 2 बचा हुआ है और S2 वाले रो में 2 बचा हुआ है, ठीक है? तो फिर आगे बढ़ेंगे जब तक अनटिल अनलेस 0 नहीं आ जाता है। अब इस वाले स्लाइड में क्या हुआ कि सप्लाई साइड और डिमांड साइड 0 का मतलब ऐसा नहीं कि खत्म हो गया, सप्लाई खत्म हो गया, डिमांड खत्म हो गया, मतलब हमने जो जो मेरा जो मेरी बेसिक डिमांड थी उसको हमने यहाँ पे एलोकेट कर दिया, ठीक है? तो एलोकेट करने के बाद फिर अब सबसे पहले तो ये देखिएगा कि 70 में 2 आया, नंबर 1 हुआ, या इसको हटा देते हैं ना, पहले हम लोग कहाँ से शुरू किए थे, हम लोग ये भी थे 8 से शुरू किए थे, पहला ये था, दूसरा ये था, तीसरा ये था, चौथा ये था और पांचवा ये था, ठीक है? मतलब टोटल कितना होना चाहिए था, 4 + 3 - 1, दैट इज 6, और छठा फिर ये बचा, मतलब कितना हो गया, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, सॉरी ये तो नहीं था ना, 30 वाला नहीं था, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, टोटल कितना होना चाहिए था, 4 + 3 - 1, 6, और यहाँ भी देख रहे हैं कि 6 ही आ रहा है, जहाँ इस स्लाइड में नीचे देख रहे होंगे कि here the number of allocated cell is 6 which is equal to m + n - 1, that is 3 + 4 - 1 = 6। तो इसका टोटल मिनिमम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कितना होगा, वही करेंगे 10 × 7, 70 × 2, 40 × 7, 40 × 3, 8 × 8 and 20, that's 8 the minimum transportation cost, but the company jo hai wo isse zyada but wo utne kaam chal sakta hai, utne में वो कंपनी को मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है। अब पता नहीं अभी तो नहीं बना पाइएगा टाइम इफ परमिट्स और नॉट, एक ये इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए इफ पॉसिबल एंड ट्राई टू सॉल्व इट बाय योर ओन,
इफ यू विल गो बाय गूगल यू कैन फाइंड द होल लॉट ऑफ सॉल्यूशन. एक इसमें बस हिंट दे देते हैं कि इट इज अ बैलेंस्ड ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम. डिमांड 200 प्लस 100 प्लस 300 दैट बिकम्स 600. सप्लाई साइड 150 प्लस 175 प्लस 275, मतलब 275 प्लस 175 बिकम्स 3450, 450 प्लस 150 दैट बिकम्स 600. मतलब सप्लाई डिमांड बीइंग इक्वल, तो हम लोग क्या बोलेंगे कि इट इज अ बैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम. एंड इसको सॉल्व करना है लीस्ट कॉस्ट मेथड से, और उसको भी फिर से सॉल्व कीजिएगा. एक जो वो प्रॉब्लम था इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए. ले लिया? हेलो सर. हाँ सर, ले लिया. ठीक है, और एक इसको सॉल्व कीजिएगा. और एक इसको सॉल्व कीजिएगा बाय यूजिंग लीस्ट स्क्वायर मेथड. हालांकि ये तो अभी सॉल्व हो ही गया था, लेकिन फिर भी इसमें अपने से भी कुछ वैल्यू डाल के देखिएगा एक बार. तो फिर नेक्स्ट क्लास में वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट अनबैलेंस्ड प्रॉब्लम आल्सो. हाँ, कुछ क्वेश्चन था क्या? हाँ सर, मैं श्यामल बोल रहा हूँ सर. हाँ श्यामल जी, बताइए प्लीज. सर मैं थोड़ा सा लेट ज्वाइन किया था, मुझे एक तो खाली क्वेश्चन पूछना है छोटा सा सर. ये लीस्ट कॉस्ट मेथड में आप बोले ना सर, जो सप्लाई और डिमांड बराबर आएगा दोनों, ठीक है सर. हाँ. तो सप्लाई तो मैं समझ गया उसका कैलकुलेशन, डिमांड कैसे बराबर आ रहा है वो एक छोटा सा एक बार बता देंगे सर बैक में जाके प्लीज. आप थोड़ा लेट ज्वाइन कीजिए. लीस्ट कॉस्ट मेथड में, लीस्ट कॉस्ट मेथड की बात ही मैं नहीं कर रहा था. आई वाज टॉकिंग अबाउट द बैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम. तो बैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम उसको बोलते हैं जब सप्लाई और डिमांड दोनों बराबर हो, ठीक है. और एक होता है अनबैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, उसको भी हम लोग मेथड सेम है, लेकिन अनबैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम में क्या होता है कि इधर सप्लाई कैन बी ग्रेटर देन डिमांड और डिमांड कैन बी ग्रेटर देन द सप्लाई. तो लेकिन उसको हम अनबैलेंस प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले वी ट्राई टू मेक दैट अनबैलेंस प्रॉब्लम अ बैलेंस प्रॉब्लम एंड देन ओनली वी सॉल्व दैट प्रॉब्लम. अब हम कोई भी डमी वेरिएबल ला सकते हैं. जैसे अभी अगर एग्जाम्पल की बात करें, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे 1000 ना होके 900 होता, ठीक है. तो तब क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक और एक कॉलम बनाएंगे जो भी हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में. अभी बोले भी थे क्लास की शुरुआत में कि आज हम लोग बैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं. नेक्स्ट क्लास में अभी तो बहुत सारा चीज बचा हुआ है. एक बचा हुआ है वॉगन्स अप्रोक्सीमेशन मेथड, और उसके बाद फिर बचा हुआ है अनबैलेंस्ड. जैसे एक चीज बता रहे हैं आपको, एक मिनट रुकिए, जो शुरू में डिस्कस किए थे शायद इसलिए कन्फ्यूजन हुआ होगा. ठीक है, ये एक्चुअली यहाँ पे मैंने बताया भी था, ये दिस इज द अनबैलेंस्ड ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम. अब यहाँ पे देख रहे होंगे आप कि डिमांड इज 200 प्लस 300 प्लस 350 प्लस 150, ये कितना होगा ऐड करेंगे तो? श्यामल जी. हाँ सर, मैं सुन रहा हूँ सर. हाँ, इसको इसको ऐड करेंगे तो कितना होगा? डिमांड साइड को ऐड करेंगे तो 1000 वेरी गुड. ठीक है, इसमें क्या था, 1000 था और सप्लाई साइड भी 1000 था. मतलब ये क्या हुआ, बैलेंस्ड ट्रांसपोर्टेशन. अब यहाँ पे जो है ये वाला जो चीज है, दिस इज अनबैलेंस्ड ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम. इसमें डिमांड साइड कितना है 500 और सप्लाई साइड इज 450. तो क्या करेंगे इसमें हम, अब इसमें क्या कर सकते हैं हम कि 450 में 50 ऐड करेंगे. जो भी आगे डिस्कस करेंगे कि अनबैलेंस्ड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले वी विल हैव टू मेक दैट The balance problem by adding some dummy variable, ठीक है? तो यहाँ पे हम लोग एक रो को ऐड करेंगे जो आगे डिस्कस करेंगे अभी नेक्स्ट क्लास में. एक रो को ऐड करके यहाँ पे 50 करेंगे, 0 0 करेंगे, एंड देन आफ्टर वी सॉल्व दैट प्रॉब्लम. ठीक है, ठीक है सर. ठीक ठीक चले. तो असाइनमेंट का स्क्रीनशॉट लेके ट्राई टू सॉल्व इट बाय योर ओन. ठीक है मैम, रुमना मैम,
मुझे लगता है मैम वो है. ठीक है, विश यू ऑल और गुड नाइट, है ना. गुड नाइट सर. गुड नाइट. शिवम कौन कौन है क्लास में आपके? नेहा. हाँ भाभी बोलिए. शिवम कैसा है? हाँ हाँ बोलिए बोलिए. बोल रही जब मैं सर को बोल रही थी कि मैंने सॉल्व कर दिया तो मेरा आवाज नहीं जा रहा था. नहीं नहीं आ रहा था आपका आवाज.